हैं इस सती अनसुईया मुख्य मार्ग है और लगभग 20 मीटर से ज़्यादा पानी है और ये पूरे देखिए स्थान सब डूब गए हैं और लगभग 5 फीट अभी पानी उतर चुका है। ये झूरी स्थान है और इधर माँ मंदाकिनी बहती हैं तो उनके कारण इस नदी का पानी ये मंदाकिनी के ऊपर। सती अनसुईया में माँ मंदाकिनी का नज़ारा देखिए कितनी खतरनाक रूप में माँ मंदाकिनी। साल पहले हम लोगों ने बचपन में देखा था तो तब से अभी ये चीज़ देखने को मिल रही है। पेट्रोल